अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप? वेलकम करते हैं आपको 5 स्टार फूड सीक्रेट्स की एक न्यू वीडियो में। तो आज आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि 2 किलो चिकन से कैसे चिकन हांडी बनाई जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने 2 किलो चिकन लिया हुआ है। बड़े बड़े पीसेस में हमने इसको काट दिया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह बड़े बड़े पीसेस में हमने काट दिया है। तो यहाँ पर हमने पहले एक फ्राई पैन में घी डाल दिया है। एक कड़ीची में हमने जो है 3 कप के करीब घी जो है वो डाल दिया है, क्योंकि चिकन ज़्यादा है। तो जैसे ही घी थोड़ा सा गर्म हो जाता है तो हम इसमें प्याज जो है डाल देंगे। 2 बड़े अदद प्याज हमने जो है डाल लिए है इसके अंदर। वो हमने काट दिए थे, क्योंकि चिकन ज़्यादा है तो प्याज इसलिए हमने थोड़ा ज़्यादा जो है इसमें डाल दिया है। तो जैसे ही प्याज जो है वो हल्का सुनहरा हो जाए, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसमें चिकन जो है वो डाल देंगे। तो याद रहे हमने 2 किलो चिकन लिया था, तो 2 चम्मच इसमें नमक जो है वो डाल देंगे। जैसे आप लोग देख सकते हैं, मैंने 2 किलो चिकन में 2 चम्मच जो है वो नमक के डाल दिए हैं। तो अब यहाँ इसको नमक डालने के बाद इसको 4 से 5 मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ देंगे, ताकि ये घी में जो है फ्राई हो जाए। उसके बाद जो है मज़ीद इसमें मसाले वगैरह डालेंगे। ढक्कन रख करके इसको 5 मिनट के लिए हल्की आंच पे पकाएंगे। तो 2 से 3 मिनट इसको हो गए हैं चिकन को। अब यहाँ हमने 3 जो है बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, इसको इसके बीच में डाल देंगे। इतना बड़ा बड़ा हमने इसको काट दिया है, बिल्कुल इसी तरह ये इसके ऊपर रख देंगे। अब यहाँ इसके दरमियान वाले हिस्से में जो है मसाला डाल देंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये शान मसाला हमने लिया हुआ है, तो बाज़ार से या किसी भी शॉप से आपको मिल सकती है। ये हमने लिया हुआ है, इस पीसेस से इसको डाल देंगे। और इस पर ढक्कन जो है वो रख देंगे। 4 से 5 मिनट के लिए इसको पकाएंगे, ताकि इसके अंदर जो टमाटर हमने डाले हैं वो मसाला वो भी पक जाए और टमाटर भी गल जाए। तो 4 से 5 मिनट इसको हो गए हैं। अब यहाँ इसका साइड पलट लेंगे। तो 40 से 50% हमारा चिकन जो है वो बन के तैयार है, लेकिन इसको मज़ीद 50% हमने और भी बनाना है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमारा चिकन जो है उसको हमने चेक कर दिया चम्मच की मदद से, वो पक गया है। अब यहाँ इसमें 2 डब्बे जो है ये क्रीम के डाल देंगे। बिल्कुल इसी तरह ये दुबाला क्रीम हमने लिया है, 2 डब्बा ये हमने लिया हुआ है। अब यहाँ पर ये ढक्कन जो है इसी तरह रख देंगे और आंच को जो है बिल्कुल कम कर देंगे। मज़ीद 5 मिनट के लिए इसको पकाएंगे। उसके बाद आपको दिखाएंगे कि हमारा डिश कैसे बन गया है। तो डिश को आपके सामने ये डिश आउट करेंगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह 2 किलो के करीब हमने ये 2 किलो चिकन से हमने ये चिकन हांडी जो हमने बनाई है वो बिल्कुल आपके। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।